डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम शाहवेज है। मेरा ये पहला टाइपिंग टेस्ट है। टाइपिंग का पहला टेस्ट है बेटा। एक क्वेश्चन भी आपसे हमने पूछना है। आप हमें ये बता दें कि इन पेज सॉफ्टवेयर को किस कंपनी ने बनाया है और कब बनाया है। कंसेप्ट माइक्रोसॉफ्ट कंपनी और 19 नहीं, कंसेप्ट माइक्रोसॉफ्ट नहीं, कंसेप्ट सॉफ्टवेयर। यस जी, माइक्रोसॉफ्ट तो अलहदा कंपनी है बेटा। और सन 1994। 94। ठीक है, शाबाश। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें आप। वेरी गुड। यस जी, क्या स्कोर है? 54। वेरी गुड, शाबाश शाबाश बेटा। आपका स्कोर 50 से चूँकि ऊपर है, टेस्ट भी पहला ही है, तो आपको 25/25 पूरे नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश।